प्रेम, जहाँ हृदय मौजूद होता है वहीं परमात्मा का निवास होता है। जब हम अपने भीतर एक निश्चल और सच्चा प्रेम पैदा करते हैं तो वह प्रेम स्वयं में भगवान की उपस्थिति है। यह प्रेम कहता है कि किसी दिखावे या आडंबर की आवश्यकता नहीं है, बस एक पवित्र भावना की जरूरत है। यह भाव हमें भगवान से जोड़ता है और हमारे जीवन में एक अनकही मिठास भर देता है। इस संसार में हरि को पाने के लिए कई रास्ते हैं, लेकिन प्रेम का मार्ग ऐसा है जो सबको एक समान दिखता है। सच्चा प्रेम केवल अपने नाम का भक्ति वृत्तांत नहीं है, बल्कि यह एक गहरा हृदय संबंध है। प्रेम के जरिए ही हम प्रभु तक पहुंच सकते हैं। जब हृदय में प्रेम का स्थायी निवास होता है, तभी हम गहराई से अनुभव कर पाते हैं कि ईश्वर किस तरह का है। जो व्यक्ति प्रेम के गहरे अर्थ को समझ नहीं पाता, वह वास्तव में नादान है। उसका ज्ञान भले ही कितना भी बड़ा हो, लेकिन उसकी आत्मा अधूरी रहती है। प्रेम का वास्तविक अर्थ समझने वाले ही जीवन के असली सुख का अनुभव कर पाते हैं, क्योंकि प्रेम और ईश्वर एक दूसरे से अलग नहीं है। जहाँ प्रेम है, वहाँ ईश्वर का वास होता है। सच्चा प्रेम, जो बिना किसी स्वार्थ के होता है, वह एक सुंदर महकते फूल की तरह होता है। जब प्रेम में कोई अपेक्षा या लालसा नहीं होती, तब वह अपने आसपास शांति और खुशबू फैलाता है। सच्चा प्रेम कभी भी झूठे मान सम्मान का बोझ नहीं उठाता, बल्कि वह अभिमान से कोसों दूर होता है। जहाँ प्रेम का निवास होता है, वहाँ अहंकार की कोई जगह नहीं होती। प्रेम और अभिमान जैसे दो अनभिज्य अंधकार और प्रकाश की तरह हैं। सिद्धों की वाणी में दरगाह में भी प्रेम सर्वश्रेष्ठ स्थान पर है। यह प्रेम ही है जो हर युग में विशालता और स्वीकृति प्राप्त करता है। जब हम अपने हृदय में सच्चे प्रेम को बसाते हैं, तो हमारा जीवन सफल और आत्मा का कल्याण होता है। यही वह प्रेम है जो हमें ईश्वर से मिलाता है और हमारे जीवन में प्रसन्नता का संचार करता है। इसलिए प्रेम ही वह साधन है जो हमें भक्ति की सच्ची राह पर ले जाता है। संक्षेप में कहा जाए तो प्रेम एक ऐसा सरल और प्रभावशाली मार्ग है जिसके द्वारा हम ईश्वर से जुड़ सकते हैं। न किसी धर्म, जाति या शास्त्र की जरूरत है, बस एक निष्काम प्रेम की। मन, कर्म और वचन से सच्ची भक्ति का यही अर्थ है। इसलिए स्वयं को प्रेम में लिपटाते हुए हम हर दिन एक नई शुरुआत कर सकते हैं। साध संगत प्यार से कहना। धन्य निरंकार जी।